Hello student, my name is Hemant Rana and in this chapter we'll learn about smart charts and this video is for class 4th student of NCERT syllabus and this video is useful for all Kendriya Vidyalayas and other CBSE board schools. And here we'll discuss page number 162 to 170. So let us start our video. Page number 162, the topic is how many hours. So first of all of us enjoy watching television, TV or listening to the radio. Here in this picture you can see four children are watching television and other four children are listening radio. चार बच्चे टीवी देख रहे हैं और चार बच्चे रेडियो को सुन रहे हैं. So how much time do we spend in this? In this that means watching television or listening to the radio. हम कितना टाइम स्पेंड करते हैं? Suppose Note the time you spend in front of television or radio every day. Suppose we spend 1 hour per day. एक दिन में हम एक घंटा spend करते हैं to watch TV or to listen radio. So do this for 1 week. The time spent in 1 week is how many hours? Okay, one day we spend 1 hour. So 1 week equals 7 days. So 7 day में हम कितना टाइम स्पेंड करेंगे? एक दिन में एक घंटा स्पेंड करते हैं तो 7 दिन में हम कितना टाइम स्पेंड करेंगे? 1 multiplied by 7. So 1 7s are 7 hours. And so in a month you spend about 30 multiplied by what? Okay. So 1 month equals 30 days. And per day we spend 1 hour to watch TV or listen radio. So per month we spend 30 multiplied by 1 equals 30 hours. Now find out from your friends the time they spend in a week. आप अपने फ्रेंड लोगों से भी पता कीजिए कि वो पर वीक कितना टाइम स्पेंड करते हैं फॉर वॉचिंग टेलीविजन and listening radio. Okay, so here you can see the table. How many hours your friend watch TV or listen to the radio in a week? आप यहाँ पे देख सकते हैं more than 6 hours, 6 hours, 5, 4, 3, 2, 1 hours and 0 hours. इतने इतने घंटे कितने बच्चे आपके friend TV देखते हैं या radio सुनते हैं? तो मोर देन 6 आर, देर आर 8 स्टूडेंट्स, 6 आर्स, 10 स्टूडेंट्स, 5 आर्स, 12 स्टूडेंट्स, 4 आर्स, 17 स्टूडेंट्स, 3 आर्स, 13 स्टूडेंट, 2 आर्स, 8 स्टूडेंट्स, 1 आर, 5 स्टूडेंट्स एंड 0 आर्स, 2 स्टूडेंट्स. 0 आर्स मीन्स नो वन वॉच टीवी और लिसन रेडियो. कोई भी बच्चा ना टीवी देखता है ना रेडियो सुनता है. वैसे कितने बच्चे हैं? तो 2 बच्चे हैं. फॉर एग्जाम्पल है, आप सही में आपके आसपास जो फ्रेंड लोग रहते हैं या आपके क्लासमेट्स हैं उनको पूछे और इसके बाद टेबल को फिल करें. नाउ फ्रॉम योर टेबल वॉचिंग टीवी एंड लिसनिंग टू द रेडियो. फर्स्ट Children spend more than 6 hours in a week. How many children spend more than 6 hours in a week? So you can see here there are 8 children who spend more than 6 hours in a week. So our answer is 8 children. Next, children spend no time at all. So in the last column you see here 0 hours. That means कोई भी बच्चा है वो टाइम स्पेंड नहीं करता है टीवी के आगे या रेडियो के आगे. कितने बच्चे हैं? तो 2 बच्चे हैं. तो आर आंसर इज 2 चिल्ड्रन. एंड
मोस्ट चिल्ड्रन स्पेंड डैश आवर्स इन वीक. मोस्ट चिल्ड्रन, सबसे ज्यादा बच्चे. मोस्ट चिल्ड्रन दैट मीन्स आप यहाँ पे देख सकते हो 17, सबसे ज्यादा यहाँ पे 17 है. तो 17 चिल्ड्रन स्पेंड डैश आ इन वीक 4 आवर्स. सो आंसर इज 4 आवर्स. सो 17 चिल्ड्रन स्पेंड 4 आवर्स इन वीक. एंड लास्ट चिल्ड्रन स्पेंड मोर देन 3 आवर्स. मोर देन 3 आवर्स दैट मीन्स 4 आवर्स, 5 आवर्स, 6 आवर्स एंड मोर देन 6 आवर्स. हाउ मेनी चिल्ड्रन स्पेंड मोर देन 3 आवर्स इन वीक. सो दिस टोटल चिल्ड्रन 8 + 10 + 12 + 17, ये सारे बच्चों को प्लस करेंगे. वो बच्चे हैं जो 3 घंटे से ज्यादा पर वीक टीवी या रेडियो के आगे टाइम बिताते हैं. ये 3 आवर्स तो आएगा नहीं, बिकॉज क्वेश्चन में पूछा गया है मोर देन 3 आवर्स. तो मोर देन 3 आवर्स क्या होगा, 4, 5, 6 एंड मोर देन 6 आवर्स सब आएंगे. तो इन सबका प्लस क्या होगा, 8 + 10 + 12 + 17 = 47 चिल्ड्रन. नाउ विच प्रोग्राम, पेज नंबर 163. There are different types of program on TV or radio, such as cartoons, news, sports, music, plays, serials. Juhi's father likes watching serials, her mother likes sports, and Juhi likes news program. TV और radio पे अलग अलग program आते हैं, जैसे कि cartoon हो गया, news हो गया, स्पोर्ट्स, म्यूजिक, प्लेज एंड सीरियल्स हो गया. जूही के पापा को सीरियल्स अच्छे लगते हैं, मम्मी को स्पोर्ट्स अच्छे लगते हैं और जूही को न्यूज़ देखना अच्छा लगता है. तो आस्क पीपल इन योर फैमिली टू नेम वन प्रोग्राम दे लाइक एंड वन प्रोग्राम दे डिसलाइक एंड मेक टेबल. आप अपने फैमिली मेंबर से पूछें कि उनको कौन सा प्रोग्राम अच्छा लगता है, दे लाइक एंड विच वन दे डिसलाइक, और कौन सा प्रोग्राम है जो उनको अच्छा नहीं लगता है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल राइट योर फैमिली मेंबर्स नेम. फॉर एग्जाम्पल, ये फॉर एग्जाम्पल है, आप अपने फैमिली मेंबर से पूछकर टेबल बनाएंगे. फर्स्ट फादर, मदर, ग्रैंडपा, ग्रैंडमा, सिस्टर, ब्रदर एंड मी माई सेल्फ. इतने लोग मानो कि घर में रहते हैं. एंड प्रोग्राम दे लाइक, अब वो कौन कौन सा प्रोग्राम लाइक करते हैं. तो फादर लाइक्स टू वॉच न्यूज, मदर लाइक सीरियल्स, ग्रैंडपा न्यूज, ग्रैंडमा लाइक्स सीरियल्स, सिस्टर मूवीज, ब्रदर म्यूजिक एंड आई लाइक कार्टून. नाउ प्रोग्राम दे डिसलाइक. सो फादर डिसलाइक सीरियल्स, मदर डोंट लाइक म्यूजिक, ग्रैंडपा डोंट लाइक मूवीज, ग्रैंडमा डज नॉट लाइक सीरियल्स. सॉरी, मैंने यहाँ पे डोंट बोल दिया, डज आएगा. ओके, सिस्टर डज नॉट लाइक मूवीज, ब्रदर डज नॉट लाइक म्यूजिक एंड आई डोंट लाइक न्यूज. अब ये सारे प्रोग्राम्स जो हैं वो अच्छे लगते हैं, प्रोग्राम्स दे लाइक, एंड दिस प्रोग्राम दे डिसलाइक, ये प्रोग्राम उनको अच्छे लगते नहीं है. तो आप भी अपने फैमिली मेंबर्स का नाम लिखें यहाँ पे, उनको कौन सा प्रोग्राम अच्छा लगता है वो यहाँ लिखें, कौन सा प्रोग्राम अच्छा नहीं लगता है वो यहाँ लिखें. नाउ द काइंड ऑफ प्रोग्राम मोस्ट फैमिली मेंबर लाइक, कौन सा प्रोग्राम है जो सबसे ज्यादा फैमिली मेंबर्स पसंद करते हैं. तो यू कैन सी हियर सीरियल्स एंड सीरियल्स, सीरियल्स कम्स 2 टाइम्स इन दिस टेबल एंड न्यूज एंड न्यूज. फादर एंड ग्रैंडपा लाइक न्यूज एंड मदर एंड ग्रैंडमा लाइक सीरियल्स एंड बाकी जो है वो एक एक बार ही आ रहे हैं. तो न्यूज एंड सीरियल्स है वो 2 बार आ रहे हैं. तो यार आंसर इज न्यूज एंड सीरियल्स. एंड द काइंड ऑफ प्रोग्राम मोस्ट फैमिली मेंबर्स डिसलाइक, कौन से प्रोग्राम है जो सबसे ज्यादा फैमिली मेंबर डिसलाइक करते हैं. तो आप यहाँ पे देख सकते हैं सीरियल्स एंड सीरियल्स कम्स 2 टाइम, फादर एंड ब्रदर डोंट लाइक सीरियल्स एंड
स्पोर्ट्स एंड स्पोर्ट्स, ग्रैंडमा एंड सिस्टर डोंट लाइक स्पोर्ट्स, तो सीरियल्स एंड स्पोर्ट्स यहाँ पे दो टाइम दो बार आ रहे हैं, तो आर आंसर इज स्पोर्ट्स एंड सीरियल्स। स्पोर्ट्स एंड सीरियल्स है जो दो दो लोग पसंद नहीं करते हैं, एंड न्यूज एंड सीरियल्स है जो दो दो लोग पसंद करते हैं। नाउ फाइंड आउट फ्रॉम 20 फ्रेंड्स द प्रोग्राम दे लाइक एंड डिसलाइक एंड राइट इन द टेबल। आप 20 लोगों से पता कीजिए कि उनको कौन कौन से प्रोग्राम अच्छे लगते हैं और कौन से प्रोग्राम अच्छे नहीं लगते हैं। हियर काइंड ऑफ प्रोग्राम, न्यूज, सीरियल्स, कार्टून्स, कॉमेडी, मूवीज एंड स्पोर्ट्स, एंड नंबर ऑफ चिल्ड्रन लाइकिंग इट। न्यूज 10 चिल्ड्रन लाइक टू वॉच न्यूज, सो हाउ मेनी चिल्ड्रन डोंट लाइक टू वॉच न्यूज, कितने बच्चों को पसंद नहीं होगा, टोटल 20 है, तो 10 प्लस 20, 10 बच्चों को अच्छा लगता है तो 10 बच्चों को नहीं अच्छा लगेगा। सीरियल्स ओनली 2 चिल्ड्रन लाइक टू वॉच सीरियल्स, सो 18 डिसलाइक। कार्टून्स 19 बच्चों को अच्छा लगता है तो ओनली 1 डिसलाइक। कॉमेडी 15 चिल्ड्रन लाइक, सो 5 चिल्ड्रन डिसलाइक। मूवीज 17 चिल्ड्रन लाइक टू वॉच मूवीज, सो 3 चिल्ड्रन डू नॉट लाइक। स्पोर्ट्स 20 आउट ऑफ 20, सारे के सारे बच्चों को स्पोर्ट्स गेम्स अच्छे लगते हैं, खेलना अच्छा लगता है, स्पोर्ट्स देखना अच्छा लगता है, तो कितने बच्चों को अच्छा नहीं लगता होगा, ऑफ कोर्स 0। नाउ Which kind of program is liked by most children? Liked by most children. So 20 is the biggest number in this column. So answer is sports. Sports है वो सबसे ज्यादा बच्चों को अच्छा लगता है. And which kind of program is disliked by the least number of children? Dislike, तो dislike वाले column में आ जाए. और dislike कितने बच्चों को अच्छा नहीं लगता है? तो 0 है स्पोर्ट्स और 1 है कार्टून, तो आप दो आंसर भी लिख सकते हैं स्पोर्ट्स एंड कार्टून, लेकिन मैंने यहां पे ओनली स्पोर्ट्स लिखा है, आप दो लिखेंगे तो भी सही माना जाएगा। नाउ हाउ मेनी चिल्ड्रन लाइक स्पोर्ट्स प्रोग्राम, टोटल 20 चिल्ड्रन लाइक स्पोर्ट्स प्रोग्राम, एंड इज देयर एनी काइंड ऑफ प्रोग्राम नॉट लाइक्ड बाय एनीवन, Yes or no? If yes, so which one? कोई ऐसा प्रोग्राम है जो कोई भी बच्चे द्वारा लाइक नहीं किया गया है? कोई प्रोग्राम है ही नहीं जो किसी भी बच्चे के द्वारा लाइक ना किया गया हो, सारे के सारे प्रोग्राम कुछ ना कुछ बच्चों द्वारा लाइक किए ही गए हैं, तो आंसर इज नो। अगर नो आ गया तो कोई प्रोग्राम है ही नहीं, विच वन, कोई प्रोग्राम है ही नहीं। Now, who is my friend? Here, I have a friend with me always in the nights and through the days. When I run, he runs with me. Sometimes I lead, sometimes he. When it's dark, he can't be seen. Do you know which friend I mean? मेरा एक friend है. I have a friend with me always, जो मेरे साथ ही रहता है. In the nights and through the days, when I run, he runs with me. Sometimes I lead, sometimes he. कभी वो आगे चलता है, कभी मैं आगे चलता हूँ. When it's dark, he cannot be seen. Do you know which friend I mean? क्या आपको पता है मैं कौन से friend की बात कर रहा हूँ? You can see in this picture, tree and man, and this is His friend, that means shadow, parchhai. So our answer is shadow of oneself. किसी की जो परछाई होती है उसके बारे में बात की गई है यहाँ पे. Now, read the poem carefully and answer these questions. First of all, which word comes most often in the poem? कौन सा word है वो जो सबसे ज्यादा बार इस poem में आ रहा है? Find out कीजिए इसमें से. So you can see here,
वन टू थ्री एंड फोर. आई कम्स फोर टाइम्स इन दिस पोयम. आई है वो सबसे ज्यादा बार आ रहा है, चार बार आ रहा है इस पोयम में. आई इज इट सेल्फ वर्ड. यहां पे आई एक वर्ड है, नॉट अ लेटर, एज अ लेटर यूज नहीं किया गया है इसे. आई का मतलब यहां पे होता है मैं. एज अ लेटर यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंड में एफ आर आई, ये लेटर माना जाएगा. एन आई नाइट में एन आई, ये लेटर माना जाएगा. लेकिन यहां पे आई है वो एक वर्ड के तौर पे यूज किया गया है. तो यहां पे जो वर्ड के तौर पे आई यूज किया गया है वो फोर टाइम्स आ रहा है, जो सबसे ज्यादा बार है. तो आर आंसर इज आई फोर टाइम्स. नाउ विच लेटर हैज बीन यूज मोस्ट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू कैलकुलेट ईच लेटर. हाउ मेनी टाइम्स कम इन दिस पोयम. हर एक लेटर कितनी बार इस पोयम में आ रहा है वो कैलकुलेट करना पड़ेगा. तो देखें, वीडियो को आप पॉज करें, हर एक लेटर को कैलकुलेट करें, उसके बाद वीडियो आप स्टार्ट करें और आपका आंसर मेरे साथ मैच करें कि आपने सही फाइंड आउट किया या नहीं किया कि ए कितनी बार आता है, बी कितनी बार आ रहा है, सी कितनी बार आ रहा है. ओके, तो देखते हैं. ए 9 टाइम्स, बी 1, सी 2 टाइम्स, डी 7, ई 21 टाइम्स, एफ 2 टाइम्स, जी कम्स 2 टाइम्स, एच 14 टाइम्स, आई ऑल्सो 14 टाइम्स, जे 0, के 2 टाइम्स, एल 2 टाइम्स, एम 7 टाइम्स, एन 13 टाइम्स, ओ 6 टाइम्स, पी 0, क्यू 0, आर 6 टाइम्स, एस 10 टाइम्स, टी 10 टाइम्स, यू 4 टाइम्स, वी ओनली 1 टाइम, डब्ल्यू 7 टाइम्स, एक्स 0, वाई 3 टाइम्स एंड जेड 0. सो विच लेटर हैज बीन यूज मोस्ट. सो हियर यू कैन सी ई कम्स 21 टाइम्स. सो आवर आंसर इज ई कम्स 21 टाइम्स इन दिस पोयम. नाउ विच लेटर कम्स द लीस्ट. सबसे कम बार कौन सा लेटर आ रहा है? तो आपको लगता होगा कि ये जे पी क्यू एक्स 0 टाइम आ रहा है, जेड 0 टाइम आ रहा है. लेकिन जो आ ही नहीं रहा है उसको आप कैसे लिखेंगे कम टाइम आ रहा है, जो आ ही नहीं रहा है बिल्कुल. जो आ रहा है वो लिखना है कि कितने कम टाइम में आ रहा है. तो यू कैन सी हियर बी एंड वी, बी एंड वी बोथ कम ओनली 1 टाइम. सो आवर आंसर इज बी एंड वी ओनली 1 टाइम. Now, page number 165, and this is for your homework. Take a paragraph you like from your language textbook, read carefully and find out. आप कोई भी paragraph आप अपने English की जो textbook है उसमें से ले लीजिए, उसको carefully read कीजिए और find out कीजिए जो question आपको बताऊंगा वो. आपके लिए homework है, मैं solve नहीं करूंगा ये. फॉर एग्जाम्पल, मानो कि आपने ये वाला पैराग्राफ ले लिया, तो ये वाले पैराग्राफ में से आपको ढूंढना है कि विच वर्ड कम्स मोस्ट ऑफन एंड हाउ मेनी टाइम्स, एंड विच वर्ड कम्स लीस्ट ऑफन. द लेटर यूज्ड मोस्ट ऑफन इज, एंड द लेटर यूज्ड लीस्ट ऑफन इज. कौन सा वर्ड है जो सबसे ज्यादा बार आ रहा है, कितनी बार आ रहा है, कौन सा वर्ड है जो कब सबसे कम बार आ रहा है, कौन सा वो लेटर है जो सबसे ज्यादा टाइम्स आ रहा है, और कौन सा लेटर है जो सबसे कम टाइम आ रहा है. ये होमवर्क है, आपको खुद ही सॉल्व करना है. नाउ फूड वी ईट. चिल्ड्रन वर टॉकिंग अबाउट व्हाट थिंग्स दे ईट इन द मॉर्निंग, मेड ऑफ राइस, वीट, मेज, बार्ली एटसेट्रा.
Here, five children are talking to each other. First one says, I eat rice and things made from rice. Second one says, I eat chapatis made from wheat. Third one says, but I eat rotis made from maize. And fourth one says, I like to drink sattu made from barley. And last one says, my favorite is porridge made from ragi. तो आप यहाँ पे देख सकते हो, फर्स्ट वाला बच्चा है, उसने राइस में से बनी हुई चीजें खाई. सेकेंड वीट में से बनी हुई चीजें खाता है ये मॉर्निंग में. थर्ड वन मेज, फोर्थ वन बार्ली एंड लास्ट वन रागी. तो यहाँ पे राइस, वीट, मेज, बार्ली एंड रागी में से बनी हुई चीजें बच्चे खाते हैं. नाउ फाइंड आउट फ्रॉम योर क्लासमेट्स एंड फिल द टेबल्स. आप भी अपने क्लासमेट से पूछिए कि वो किस में से बनी हुई चीजें मॉर्निंग में लेना पसंद करते हैं एज अ ब्रेकफास्ट, और टेबल को फिल कीजिए. फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको यहाँ पे एग्जाम्पल बताऊंगा, आप उसको कॉपी नहीं करेंगे, आप सही में अपने क्लासमेट से पूछेंगे. फॉर एग्जाम्पल, मेन फूड. मेन फूड क्या है? और यहाँ पे हम लिखेंगे नंबर ऑफ पर्सन. फर्स्ट राइस, 25 चिल्ड्रन लाइक टू ईट द थिंग्स मेड फ्रॉम राइस. 25 बच्चे हैं जो राइस में से बनाई हुई चीजें खाना पसंद करते हैं. वीट, 24 चिल्ड्रन. मेज, ओनली 2 चिल्ड्रन. ओट्स, 3 चिल्ड्रन. बार्ली, 1 चिल्ड्रन. रागी, 4 चिल्ड्रन. एंड मिलेट, 8 चिल्ड्रन. तो यहाँ पे जो मेन फूड लिखा है उसमें से बनी हुई चीजें इतने बच्चे खाना पसंद करते हैं. नाउ लुक एट द टेबल एंड टेल, मोस्ट चिल्ड्रन ईट फूड मेड फ्रॉम व्हाट. किस में से बनी हुई चीजें सबसे ज्यादा बच्चे खाना पसंद करते हैं? तो मोस्ट नंबर इज 25 एंड 25 चिल्ड्रन लाइक टू ईट द थिंग्स मेड फ्रॉम राइस. सो आवर आंसर इज राइस. Now, compare two children who eat rice, those who eat wheat are more, less or equal. Compare two children who eat rice, rice खाने वाले बच्चों को compare करो, those who eat wheat are more, less or equal. अगर rice खाने वाले बच्चों के साथ compare करेंगे तो wheat खाने वाले बच्चे ज़्यादा है, कम है या equal है? So, 25 children राइस पसंद करते हैं एंड 24 चिल्ड्रन लाइक टू ईट थिंग्स मेड फ्रॉम वीट. सो ईट वीट आर लेस बिकॉज 24 इज लेस देन 25. तो वीट खाने वाले बच्चे राइस खाने वाले बच्चों से कम है. नाउ कंपेयर टू दोज हु ईट वीट, चिल्ड्रन ईटिंग रागी आर मोर और लेस. अब वीट के साथ रागी को कंपेयर करो तो रागी खाने वाले बच्चे ज्यादा है या कम है? रागी खाने वाले बच्चे ओनली 4 है और वीट खाने वाले बच्चे है 24. तो वीट इज मोर एंड रागी इज लेस. सो आवर आंसर इज चिल्ड्रन ईटिंग रागी कंपेयर टू वीट आर लेस, कम है. रागी खाने वाले बच्चे वीट खाने वाले बच्चों की कंपेयर में लेस है, कम है. Now, preparing for the class drama. Here, these children are preparing for class drama. All children of class are getting ready for drama. Some children are acting. Some are busy collecting the dresses. Some are bringing tables and chairs to make the sets. Here, you can see in this chart, this line shows number of children and this line shows acting, collecting dresses, playing music and making the sets. कितने बच्चों को acting अच्छी लगती है, कितने बच्चों को dress collect करना अच्छा लगता है, कितने बच्चे music play करते हैं और कितने बच्चे set बनाते हैं वो शो कर रहा है. And one triangle here you can see in this oval. One triangle shows three children. यहाँ पे एक triangle का मतलब होता है
तीन बच्चे, तो यहाँ पे एक्टिंग में थ्री ट्रायंगल है तो कितने बच्चे होंगे, थ्री थ्री थ्री, सो थ्री प्लस थ्री प्लस थ्री इक्वल्स नाइन, कलेक्टिंग ड्रेस इज थ्री प्लस थ्री, थ्री टू सार सिक्स, हियर वन टू थ्री एंड फोर टाइम्स थ्री, सो फोर थ्री सार ट्वेल्व, एंड वन टू टू ट्राइंगल, सो टू थ्री सार सिक्स चिल्ड्रन, दैट मीन्स नाइन चिल्ड्रन लाइक टू एक्ट, सिक्स चिल्ड्रन आर कलेक्टिंग ड्रेसिस, ट्वेल्व चिल्ड्रन आर प्लेइंग म्यूजिक, एंड सिक्स चिल्ड्रन मेकिंग द सेट्स. सो फर्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी चिल्ड्रन आर एक्टिंग इन द ड्रामा, हाउ मेनी चिल्ड्रन आर एक्टिंग इन द ड्रामा, सो नाइन चिल्ड्रन, एंड विच आर मोर चिल्ड्रन मेकिंग द सेट्स और दोज एक्टिंग, कौन ज्यादा है, एक्टिंग करने वाले बच्चे ज्यादा है या सेट्स बनाने वाले बच्चे ज्यादा है, तो नाइन इज ग्रेटर देन सिक्स, सो एक्टिंग बना एक्टिंग करने वाले बच्चे ज्यादा है, सो चिल्ड्रन डूइंग एक्टिंग आर मोर देन चिल्ड्रन मेकिंग द सेट्स. नाउ वॉट इज बींग डन बाय मोस्ट ऑफ द चिल्ड्रन, सबसे ज्यादा बच्चों द्वारा क्या किया जा रहा है, सबसे ज्यादा बच्चे है 12 एंड 12 चिल्ड्रन प्लेइंग म्यूजिक, म्यूजिक प्ले किया जा रहा है, तो आंसर इज प्लेइंग म्यूजिक. एंड लास्ट, हाउ मेनी चिल्ड्रन आर कलेक्टिंग ड्रेसेस, कितने बच्चे हैं जो ड्रेस कलेक्ट कर रहे हैं, सिक्स चिल्ड्रन, सो आंसर इज सिक्स चिल्ड्रन. नाउ पेज नंबर 168, हूज हेड इज बिगर, किसका हेड सबसे बड़ा है, कट लॉन्ग पेपर स्ट्रिप फ्रॉम वेस्ट पेपर, कोई भी वेस्ट पेपर है आपके पास उसमें से एक लंबी सी स्ट्रिप काटे, गिव वन स्ट्रिप टू ईच ऑफ योर फ्रेंड्स, आपने जो स्ट्रिप काटी है वो आप अपने हर एक फ्रेंड को दे, नाउ पुट द पेपर स्ट्रिप अराउंड योर हेड एंड टियर ऑफ द एक्स्ट्रा स्ट्रिप, और अभी आपने जो स्ट्रिप काटी है वो आपके हैंड पे पूरी गोल घुमा के लगा दीजिए, एंड से एंड मिला लीजिए, अगर बचता है तो उसको फेंक दीजिए, आपका हैंड का जितना राउंड बन रहा है उतनी ही स्ट्रिप होनी चाहिए, उससे ज्यादा है तो काट के फेंक दे, एंड ऑन अ बिग शीट पेस्ट दीज पेपर स्ट्रिप्स अलोंग लाइन, और अभी आपने ये जो स्ट्रिप्स इकट्ठी की है उसको एक बड़े वाले पेपर पे लगाए, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम फॉर एग्जाम्पल देखेंगे आपकी बुक में जो दिया गया है वो, सम चिल्ड्रन हैड पेस्टेड देयर स्ट्रिप्स एंड मेड चार्ट लाइक दिस, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ बच्चों ने अपनी अपनी स्ट्रिप है वो मेजर करके यहाँ पे लगाई है, मधु रोहित रमेश सादिक एंड समीना. नाउ योर चार्ट शुड ऑल्सो लुक लाइक दिस, आपका चार्ट भी ये जो चार्ट आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है वैसा ही होना चाहिए, यूज स्केल एंड फाइंड आउट फ्रॉम योर चार्ट, आप अपने चार्ट से फाइंड आउट करेंगे, मैं ये वाले चार्ट से फाइंड आउट करता हूँ, द लेंथ ऑफ द लॉन्गेस्ट स्ट्रिप इज, सो लॉन्गेस्ट स्ट्रिप इज मधु स्ट्रिप, यहाँ पे मधु की स्ट्रिप सबसे लंबी है और मधु की स्ट्रिप को अगर हम मेजर करेंगे तो आप स्क्रीन को मेजर नहीं करेंगे, आप अपने टेक्स्ट बुक में जो ये पूरा ग्राफ दिया गया है चार्ट दिया गया है उसी को मेजर करेंगे, तो ये मधु की स्ट्रिप है वो कितनी लंबी है, 4.5 सेंटीमीटर, सो डैश हैज द बिगेस्ट हेड, तो किसका हेड सबसे बड़ा है, मधु का. एंड क्वेश्चन नंबर बी, द स्मॉलेस्ट स्ट्रिप इज डैश सेंटीमीटर लॉन्ग, और सबसे छोटी वाली स्ट्रिप अगर आपको देखनी है तो यहाँ पे आपके दिखाई दे रही है रोहित, रोहित की जो स्ट्रिप है वो सबसे छोटी है, कितनी छोटी है, 2.6 सेंटीमीटर, सो इट बिलोंग्स टू, किसकी है सबसे छोटी, रोहित की है.
नाउ चपाती चाट, चपाती चाट दैट मींस चपाती की जैसा चाट, गोल होती है ना चपाती, तो जो चाट हम सर्कल में बनाते हैं, गोल बनाते हैं, दैट इज कॉल्ड चपाती चाट। तो क्या होता है देखते हैं। ऑल चिल्ड्रन ऑफ स्कूल टेक पार्ट इन डिफरेंट क्लब्स, हियर यू कैन सी अ सर्कल, हियर वी आर गोइंग टू मेक चपाती चाट। तो पहले हमने चपाती यहाँ पे ड्रॉ कर ली है, एंड हाफ, ये तो हाफ हो गया ना सर्कल का पूरा, तो हाफ चिल्ड्रन जो है वो गेम्स क्लब के मेंबर हैं। नाउ दिस पार्ट इज 1/4 ऑफ होल सर्कल, ये 1/4 हो गया, सो 1/4 चिल्ड्रन मेंबर ऑफ गार्डन क्लब एंड रेस्ट दिस मीन 1/4, 1/4 चिल्ड्रन इज मेंबर ऑफ ड्राइंग क्लब, आधे बच्चे गेम्स क्लब के मेंबर हैं, 1/4 गार्डन क्लब के मेंबर है एंड 1/4 ड्राइंग क्लब के मेंबर है। सो द चपाती चार्ट शोज द नंबर ऑफ चिल्ड्रन इन डिफरेंट क्लब्स। तो आपको यहां से पता चलता है कि जितने बच्चे टोटल है उसमें से आधा, आधे बच्चे गेम्स क्लब में है, 1/4 बच्चे गार्डन क्लब में है एंड 1/4 दैट मीन्स क्वार्टर ड्राइंग क्लब के मेंबर है। नाउ फ्रॉम द पिक्चर वी कैन सी दैट हाफ द चिल्ड्रन इन द क्लास टेक पार्ट इन द गेम्स क्लब एंड 1/4 ऑफ द चिल्ड्रन आर मेंबर्स ऑफ द गार्डन क्लब एंड द ड्राइंग क्लब हैज 1/4 ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ द क्लास। ये तो जैसे हमने डिस्कस किया वो वैसा ही है, हाफ गेम्स क्लब, 1/4 गार्डन क्लब एंड 1/4 ड्राइंग क्लब। सो इफ देयर आर 200 स्टूडेंट्स इन द स्कूल, लुक एट द अबव चपाती चार्ट एंड टेल द नंबर ऑफ मेंबर्स इन ईच क्लब। मान लो कि टोटल बच्चे स्कूल में 200 हैं, तो कितने बच्चे गेम्स क्लब में होंगे, कितने बच्चे गार्डन क्लब में होंगे और कितने बच्चे ड्रॉइंग क्लब में होंगे। सो द गेम्स क्लब हैज हाउ मेनी मेंबर्स, गेम क्लब्स आधे बच्चे हैं, तो व्हाट इज हाफ ऑफ 200, 200 का हाफ होगा 100 एंड द गार्डन क्लब हैज डैश मेंबर्स, गार्डन क्लब 1/4 ऑफ 200, 200 का 1/4 क्या होगा 50 मेंबर्स एंड देयर आर डैश मेंबर्स इन द ड्रॉइंग क्लब, ड्रॉइंग क्लब में कितने मेंबर्स होंगे 1/4 है, तो व्हाट इज द 1/4 ऑफ 200, 200 का 1/4 होगा 50, सो देयर आर 50 मेंबर्स इन द ड्रॉइंग क्लब। नाउ गेटिंग वेट इन द रेन, हु लाइक्स टू गेट वेट इन द रेन, अ चाइल्ड मेड दिस चपाती चार्ट आफ्टर आस्किंग हिज फ्रेंड्स। बच्चों ने अपने फ्रेंड को पूछने के बाद ये चपाती चार्ट ड्रॉ किया है, बनाया है। हियर यू कैन सी दिस इज चपाती एंड दिस इज 1/4, दैट मींस 1/4 चिल्ड्रन डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन, 1/4 बच्चे हैं उनको अच्छा नहीं लगता है रेन में भीगना। एंड हियर दिस पोर्शन दैट मीन्स 3/4 पोर्शन शोज, क्या शो कर रहा है कि इतने जो बच्चे हैं उनको भीगना अच्छा लगता है, 3/4 ऑफ चिल्ड्रन लाइक टू गेट वेट इन द रेन, इतने बच्चों को भीगना अच्छा लगता है और इतने बच्चों को भीगना अच्छा नहीं लगता है। तो सी द चपाती चार्ट एंड टेल हाउ मैनी चिल्ड्रन लाइक टू गेट वेट इन द रेन, कितने बच्चों को भीगना अच्छा लगता है, हाफ, 1/4 एंड 3/4, तो राइट आंसर इज 3/4, 3/4, इतने बच्चों को भीगना अच्छा लगता है। एंड हाउ मेनी चिल्ड्रन डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन, और कितने बच्चों को भीगना अच्छा नहीं लगता है, हाफ, 1/4 और 3/4, सो 1/4 ऑफ चिल्ड्रन Do not like to get wet in the rain. So our answer is 1/4.
Now, if the number of children in the class is 28, then tell the number of children who like to get wet in the rain and who do not like to get wet in the rain. मान लो कि क्लास में 28 बच्चे हैं, तो कितने बच्चों को भीगना अच्छा लगता है एंड कितने बच्चों को भीगना अच्छा नहीं लगता है. तो अगर 28 है तो व्हाट इज 3/4 ऑफ 28? तो 3/4 क्या होगा 28 का? 28 को 4 हिस्सों में डिवाइड करें, उसमें से 3 पोर्शन ले लें तो कितने होंगे? 21. एंड व्हाट इज 1/4 ऑफ 28? 28 को 4 हिस्सों में डिवाइड करें और उसमें से एक हिस्सा ले लें तो आंसर आएगा 7. दैट मींस अगर क्लास में 28 बच्चे हैं, सो 21 चिल्ड्रन लाइक टू गेट वेट इन द रेन एंड ओनली 7 चिल्ड्रन डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन. 21 बच्चों को भीगना अच्छा लगेगा और 7 बच्चों को भीगना अच्छा नहीं लगेगा. सो हु लाइक टू गेट वेट इन द रेन? 21 चिल्ड्रन. एंड हु डू नॉट लाइक टू गेट वेट इन द रेन? 7 चिल्ड्रन. नाउ टी, कॉफी और मिल्क. सम चिल्ड्रन वर आस्क्ड विच ऑफ दीज दे लाइक मोस्ट. टी, कॉफी और मिल्क. कितने बच्चों को टी, कॉफी और मिल्क अच्छी लगती है वो आप इस टेबल में देख सकते हैं. मिल्क पसंद करने वाले बच्चे टोटल 20 हैं, कॉफी 10 बच्चों को अच्छी लगती है और टी है वो 10 स्टूडेंट्स को अच्छी लगती है. सो टोटल नंबर ऑफ चिल्ड्रन 20 + 10 + 10, टोटल 40. सो फाइंड आउट फ्रॉम द टेबल, चिल्ड्रन हु लाइक मिल्क आर हाफ और 1/4 ऑफ द टोटल चिल्ड्रन. टोटल 40 है तो कितने बच्चों को मिल्क अच्छा लगता है? 20 को. तो जो 20 है वो 40 का क्या होगा, हाफ होगा या 1/4 होगा? ऑफ कोर्स 20 इज हाफ ऑफ 40, तो राइट आंसर इज हाफ. एंड चिल्ड्रन हु लाइक कॉफी आ हाफ और 1/4 ऑफ द टोटल चिल्ड्रन. कॉफी कितने बच्चों को अच्छी लगती है? ओनली 10 स्टूडेंट्स और टोटल है 40. तो 10 40 का क्या माना जाएगा, हाफ माना जाएगा या 1/4 माना जाएगा? सो 10 इज 1/4 पार्ट ऑफ 40, तो आंसर इज 1/4. शो द लाइकिंग फॉर टी, कॉफी और मिल्क इन द चपाती चार्ट. अब हमें चपाती चार्ट यहां पे ड्रॉ करना है, तो बताना है कि कितने बच्चों को मिल्क, कॉफी एंड टी अच्छी लगती है. तो अभी हमने देखा कि मिल्क है वो आधे बच्चों को अच्छा लगता है क्योंकि टोटल 40 है. तो हाफ ऑफ द चिल्ड्रन लाइक टू ड्रिंक मिल्क, आधे बच्चों को मिल्क अच्छा लगता है. एंड 10 10, दैट मींस 1/4 चिल्ड्रन लाइक कॉफी एंड 1/4 चिल्ड्रन लाइक टी. तो मान लो ऐसे चपाती ड्रॉ की है तो हाफ में तो हमें मिल्क ही ड्रॉ करना है. तो यहाँ पे आएगा मिल्क, 1/4 कॉफी, तो 1/4 पोर्शन में हम कॉफी शो करेंगे. एंड 1/4 टी, तो यहाँ पे 1/4 में हम टी शो करेंगे. हाफ ऑफ द चिल्ड्रन लाइक मिल्क, 1/4 ऑफ चिल्ड्रन लाइक कॉफी एंड 1/4 ऑफ चिल्ड्रन लाइक टी. सॉल्व. सो दिस इज द एंड ऑफ दिस चैप्टर एंड ऑल्सो आर टेक्स्ट बुक बिकॉज दिस इज द लास्ट चैप्टर. Thanks for watching my video, and if you like this video then do not forget to subscribe my channel. Once again, thank you very much for watching my